नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी जुखाम गले में सूजन इन सब प्रॉब्लम की एक ही उपाय है और आप बीजल मिक्सचर ले सकते हैं। ये होम्योपैथिक का सिरप आता है और ये होम्योपैथिक के किसी भी शॉप में आपको आसानी से मिल जाएगा। और इसमें आप देख रहे हैं विजल कंपनी का है, ये विजल कंपनी का है और इसमें आप इसको दिन में 3 से 5 बार आराम से यूज कर सकते हैं। बच्चों के लिए तो 1 चम्मच, एडल्ट हैं तो 2 चम्मच यूज कर सकते हैं दिन में, लेकिन 4-5 बार यूज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। और मान लीजिए कि इसमें क्या क्या, तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो आप बात करेंगे इसमें मेडिसिन कौन कौन सी पड़ी है, तो इसमें हम देख रहे हैं इसमें ब्रायूनिया पड़ी है, लोडियम पड़ी है, इपिकाक पड़ी है, सैम्बस पड़ी है, सिनेगा पड़ी है और भी इसमें कई मिक्स हैं। तो आप इसमें देख सकते हैं 85 रुपये का है ये और ये आपको होम्योपैथिक मेडिसिन शॉप में मिल जाएगा। तो किसी भी तरह की खांसी हो, ये खांसी तो गले में दर्द हो, सूजन हो, तो आपको ये यूज कर सकते हैं, आपको बेस्ट लगेगी आप इसको। और वीडियो देखने के बाद बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें।